सफ़र हिंदुस्तान में दोस्तों आपका स्वागत है। हम आप पहुँचे हैं काशी। आपको आज मुसाफरी करवाने वाले हैं हम अलकनंदा क्रूज की। हाँ जी, वाराणसी की अलकनंदा क्रूज, जिसको प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपने संसदीय क्षेत्र को गिफ्ट किया है। तो दोस्तों आज हम इस क्रूज के बारे में जानने वाले हैं। तो दोस्तों इस क्रूज में जाने के लिए आपको जीएसटी के साथ 900 रुपये के अराउंड फीस पे करनी पड़ती है, लेकिन ऑन द स्पॉट आपको दोस्तों इसमें बुकिंग या रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। तो पहले से अगर आप प्लान कर रहे हैं जाने का काशी या वाराणसी तो आप जा सकते हैं। दोस्तों जैसे कि आप इस क्रूज़ को देख रहे हैं, इसमें 2 डेक बनाए गए हैं। एक लोअर डेक में आप पूरा एयर कंडीशन बनाया गया है, सोफे वगैरह लगाए गए हैं। तो आप आराम से, अगर चिलचिलाती धूप है, दोपहर के समय आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं, इसमें 2 घंटे घुमाती है आपको, तो आप वहाँ एयर कंडीशन में बैठ सकते हैं। और अगर आपको शाम सुहानी है और सुहानी शाम का या आप अर्ली मॉर्निंग की शिफ्ट में हैं, तो ऊपर के डेक पे जाके दोस्तों आप सुबह का नज़ारा या शाम का नज़ारा भी एंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों बता दूं, इसमें पारंपरिक व्यंजन बनाए जाते हैं जो प्योर वेजिटेरियन या तो वेगन होते हैं, जो आजकल चलन चल रहा है। बॉलीवुड और क्रिकेटर्स जो वेगन बनते जा रहे हैं, तो वो फूड भी आपको इसमें मिल जाएगा। और दोस्तों बता दूं कि ये आपको 80 घाट से लेकर पंचम घाट तक आपको ले जाएगी। 12 किलोमीटर का सफ़र है, वो आपको 2 घंटे में पूरा करवाएगी। जिस घाट से शुरू होगा उसी 80 घाट पे आपको ये फिर से ड्रॉप करेगी। 2 घंटे के सफ़र के 900 रुपये है। आप इसमें कोई क्लास नहीं है, एक ही क्लास की टिकट है। आप ऊपर नीचे कहीं पे भी दोस्तों इसमें जा सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है दोस्तों। और बता दूं, इसमें आपको मिल जाएगा बायो टॉयलेट बनाया गया है, तो आपको मतलब कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। 2 घंटे के लिए बहुत ही लग्जरियस फैसिलिटी है। वाईफाई वगैरह की भी इसमें फैसिलिटी है, बेटर कनेक्टिविटी इसमें लगाई गई है। तो इस तरह की ये लग्जरियस क्रूज़ इंडिया में, और वो भी वाराणसी में आ चुकी है। ये पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए दोस्तों की गई है। तो इसमें 2 तरह के डेक हैं। नीचे के डेक पे सोफे वगैरह हैं, ऊपर के डेक पे दोस्तों आपको खाना वगैरह भी लगाया जाता है। पारंपरिक व्यंजन, जो कुर्सी टेबल वगैरह लगाया गया है, उस पर आप बैठ के एंजॉय कर सकते हैं। अब दोस्तों बताते बताते पहले कह दूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही हिंदुस्तान से, पूरे इंडिया से और पूरी दुनिया की इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पे मिलती रहेगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और घंटी दबाना बिल्कुल ना भूलें, और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो अगर दोस्तों आप पूरा 85 घाट घूमना चाहते हैं तो मैं आपको कहूँगा इस अलकनंदा क्रूज़ का मज़ा ही अलग है। दूसरी बोट्स भी यहाँ पे चलती है जो आपको घुमा सकती है आपको घाट पे। मैं आपको घाट का भी आगे वीडियो बताने वाला हूँ, तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। लेकिन इसमें बैठना ही मज़ा अलग है, क्योंकि अभी आपने देखा होगा मोदी जी इसमें अलग अलग पत्रकारों को अपना इंटरव्यू भी दे रहे हैं, अपने चुनाव के लिए भी इसको यूज़ कर रहे हैं। तो ये कितनी महत्वपूर्ण इनके लिए योजना थी, इसलिए इसको लॉन्च किया गया है। काशी वालों को और वाराणसी वालों को ये गिफ्ट की गई है। तो दोस्तों और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ पे जाके आप रिजर्वेशन करवाना सकते हैं। रिजर्वेशन पहले करवा लीजिए तो अच्छा है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ एपिसोड पसंद आएगा। पसंद आया है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए मिलते हैं अगले से एक्साइटिंग एपिसोड में, तब तक के लिए लेते हैं एक छोटा